दोस्तों आप यहाँ पे लेफ्ट साइड पे थोड़ा सा आवाज सुन सकते हो। खट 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 ऐसे आवाज आ रही है। अभी देखो खड्डे में ही गाड़ी जा रही है। एक्चुअली जब कैबिन में हम बैठते हैं ना तो बहुत ही डोमिनेंट आवाज आती है। अगर आप हेडफोन लगाओगे तो थोड़ा सा आएगी। मैं आपको एक सामने वाली जगह पे थोड़ा सा दिखा दो, थोड़ा सा रास्ता खराब है तो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों आवाज़ मेरे ख्याल से बहुत ही डोमिनेंट है, और स्पेसिफिकली मुझे देखा जाए तो दोस्तों मुझे ऐसी आवाज़ें गाड़ी में बिल्कुल ही पसंद नहीं है, इरिटेट कर देती है दोस्तों।